एक गांव में एक किसान था, लालू। उसके पास एक मजबूत बैल था, गुल्लू। लालू गुल्लू से दिन भर खेतों में काम करवाता था। धूप में हल चलाना, बोरी ढोना और कभी-कभी पानी की गाड़ी खींचना। गुल्लू थक जाता था, लेकिन लालू उसे बस सूखी घास ही देता था। एक दिन गुल्लू ने सोचा, मैं सारा दिन काम करता हूँ, फिर भी खाने को सूखी घास। अगर यही हाल है तो क्यों ना मैं जंगल चला जाऊं, वहां तो बिना काम के हरियाली मिलेगी। वो चुपचाप जंगल की ओर निकल पड़ा। जंगल में पहुंचा तो देखा सारे जानवर भागे जा रहे थे। गुल्लू ने एक हिरन को रोका। अरे भाई, क्या हुआ, सब ऐसे क्यों भाग रहे हो? हिरन बोला, पास वाले जंगल का बाघ हमारे जंगल के बाघ से लड़ने आया है। दोनों अब भूखे होंगे और किसी जानवर का शिकार करेंगे। गुल्लू डर गया। हाय राम, मैं तो गलत समय पर यहाँ आया। वो एक झाड़ी में छिपने की कोशिश करने लगा। तभी उसे दूर से बाघ की दहाड़ सुनाई दी। गुल्लू डर के मारे कांप उठा। अब तो मेरी खैर नहीं। पर तभी देखा, बाघ लड़ते लड़ते मर गया। गुल्लू के दिमाग में एक चाल आई। क्यों ना इस बाघ के खाल पहन लूं, कोई मुझे देखेगा तो सोचेगा कि मैं बाघ हूं और फिर कोई मुझे नहीं सताएगा। उसने बाघ की खाल ओढ़ ली। अब वो बिल्कुल बाघ जैसा दिखने लगा। कुछ ही देर बाद जंगल के सारे जानवर आए। उन्होंने देखा कि बाघ घास खा रहा है। बंदर बोला, वाह बाघ महाराज, आज आप घास खा रहे हैं? गुल्लू बोला, हाँ, आज से मैं हिंसा छोड़ चुका हूँ, मैं अब शाकाहारी बन गया हूँ। सभी जानवर खुश हुए। वाह, हमारे बाघ महाराज अब हमें नहीं खाएंगे। उन्होंने गुल्लू को अपना राजा बना दिया। अब रोज उसे ताज़ा घास, फल और मीठे केले मिलते। गुल्लू मजे में रहने लगा। एक दिन असली बाघ वापस आ गया। वो बोला, अरे वाह, अब तो बाघ भी घास खाने लगे हैं। तू तो मेरे खानदान पर धब्बा है। गुल्लू डर के मारे बोला, नहीं नहीं महाराज, मैं तो बस सफाई कर रहा था। बाघ ने कहा, तो चल साथ में नदी पर नहाने चलते हैं। गुल्लू घबरा गया। अगर नहाऊंगा तो खाल उतर जाएगी और पहचान खुल जाएगी। वो बोला, आज ठंड है, मैं कल नहाऊंगा। बाघ बोला, ठीक है, कल चलेंगे। रात होते ही गुल्लू भाग खड़ा हुआ, सीधा अपने गांव। सुबह किसान लालू उसे देखकर खुश हो गया। अरे गुल्लू, तू कहाँ चला गया था? तेरे बिना तो सारा काम रुक गया। अब से पहले तू खाएगा, फिर मैं। गुल्लू मन ही मन मुस्कुराया। हाँ, दोनों फैसले सही निकले, जंगल छोड़ना भी और सबक सीखना भी।